Hello everyone, I hope you all are fine. In today's video, I am going to teach you about digraph. What is digraph? Digraph क्या होते हैं? A digraph is a combination of two letters that make a single sound. डायग्राफ दो लेटर का कॉम्बिनेशन होता है जिससे एक सिंगल साउंड निकलती है. देयर आर टू टाइप्स ऑफ डायग्राफ. डायग्राफ दो तरह के होते हैं. फर्स्ट वन इज कॉन्सोनेंट डायग्राफ एंड सेकेंड वन इज वॉवल डायग्राफ. इन टूडेज वीडियो आई एम टॉकिंग अबाउट कॉन्सोनेंट डायग्राफ. फॉर एग्जाम्पल एस एच. जब हमने एस और एच लेटर को मिला दिया तो ये एस एच डायग्राफ बन गया. सी एच, डब्ल्यू एच, टी एच, पी एच, के एन. लेट्स टॉक अबाउट दैट. कॉमन कॉन्सोनेंट डायग्राफ वो डायग्राफ जो कॉमन, बहुत ही कॉमन होते हैं और जो हमारी इंग्लिश लैंग्वेज में यूज होते हैं. आवर फर्स्ट डायग्राफ इज एस एच. जब लेटर एस और एच को हम आपस में मिलाते हैं तो एस एच डायग्राफ बन जाता है जिसका साउंड होता है श. श. यू हैव टू कॉन्सेंट्रेट ऑन साउंड. श. श ईप, शीप. श ओ, शो. श एल्फ, शेल्फ. श अर्थ, shirt. Dish, dish. Fish, fish. Wash, wash. Rash, rash. Shell, shell. तो आपको श साउंड याद रखना है. एस एच का साउंड होता है श, तो आपको साउंड याद रखना है. और जब आप साउंड की हेल्प से कुछ भी वर्ड्स को पढ़ेंगे या लिखेंगे तो आपको उसको पढ़ने और लिखने में इजी होगा. अवर नेक्स्ट डायग्राफ इज सी एच. सी एच जिसका साउंड है च. च. च एयर, चेयर. च एयर, चेयर. च एन, चेन. च अर्म, चार. इन च इंच. स च सच. को च कोच. चेक, चेक. री च रिच. ई च इच, ईच. अवर नेक्स्ट डायग्राफ इज डब्ल्यू एच. जब डब्ल्यू और एच दो लेटर आपस में मिल जाते हैं तो इनका साउंड होता है वो. वो. वो एंड when. वो एट, वॉच. वो ईच, वीट. वो एल, वेल. वो इप, विप. वो एयर, फेयर. यू हैव टू कॉन्सेंट्रेट ऑन साउंड. जब आप साउंड पे कॉन्सेंट्रेट करेंगे तो आपको वर्ड्स पढ़ने में इजी होगा. अवर नेक्स्ट डायग्राफ इज टी एच. टी एच. टी एच डायग्राफ के दो साउंड होते हैं, द और थ. द और था. जैसे द एन, देन. द एन, देन. द एट, दैट. द एट, दैट. The is this. The is this. अब इसका दूसरा साउंड देखते हैं. थ इंग, थिंक. थ इंग, थिंग. थ ईफ, थीफ. थ अर्ड, थर्ड. बाथ, बाथ. क्लोथ, क्लोथ. टूथ, टूथ. अवर नेक्स्ट डायग्राफ इज पी एच. पी एच का साउंड होता है फ. फ. जैसे फ ओन, फोन. फा ओन, फोन. फ
is face. Fur is face. Doll, fur in, dolphin. Or, fur in, orphan. Or, fur in, orphan. Fur or nix, fur or nix, phonics. Graph, graph. Our next digraph is KN. KN जब आपस में मिलते हैं तो K साइलेंट हो जाता है और इसका साउंड होता है न. न. You have to remember that जब K और N आपस में मिलते हैं तो K साइलेंट हो जाता है, तो इसका साउंड क्या आएगा? न. जैसे न इट, निट. न आइफ, न आइफ, नाइफ. न ऑक, नॉक. न ऑक, नॉक. न ओ, नो. न ऑट, नॉट. न इट, नाइट, नाइट. I hope you understand. You have to remember sounds. आपको क्या याद रखना है? आपको साउंड्स याद रखने हैं. अगर आप साउंड याद रखेंगे तो आपको स्पेलिंग लर्न करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी. If you remember sounds, that there is no need to remember spelling as well. Okay, that's all for today. I hope this video is useful for you. Thank you.